शेयर करें। ये गीत उस भड़वे ओवैसी के लिए है जिसने कुछ दिन पहले ये बोला है कि हिंदुओं को मुसलमान बना देगा। तो भड़वा सुन ले, ये गीत शेयर कर कर उस भड़वे तक पहुंचा देना। ये हिंदुओं का संदेश है। हर हर महादेव। भाव भाव मत भौंक कुत्ते ओवैसी, भाव भाव मत भौंक कुत्ते ओवैसी। सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी। रोहिंग्या और बांग्लादेशी साले तेरे भाई हैं। ऐसे बुलाते हो तुम जैसे घर जमाई है, जैसे घर जमाई है। रोहिंग्या और बांग्लादेशी साले तेरे भाई हैं। ऐसे बुलाते हो तुम जैसे घर जमाई है। देखा कमीनी ना चीज तेरे जैसी, देखा कमीनी ना चीज तेरे जैसी। सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी। भारत माता की जय बोलो तो नानी मरती है। जैसे पाकिस्तानी मम्मी तेरा पेट भरती है, तेरा पेट भरती है। भारत माता की जय बोलो तो नानी मरती है। जैसे पाकिस्तानी मम्मी तेरा पेट भरती है। अरे गद्दार तेरी फितरत है कैसी, अरे गद्दार तेरी फितरत है कैसी। सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी ऐसी की तैसी, सुन बे हरामी तेरी